हे गाइस, स्वागत करते हैं एक और नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, अगर आपके पास है सैमसंग गैलेक्सी A17 5G फ़ोन है दोस्तों, उसमें आप यहां पर रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो कैसे चेंज करेंगे। अगर आपको रिंगटोन चेंज करना है तो करना क्या है, सेटिंग में आ जाएंगे। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, देखते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद रिंगटोन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको रिंगटोन मिल जाएंगे, जो भी आपको पसंद है वो लगा सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और ये हमारी रिंगटोन चेंज हो जाएगी। तो ये सेट हो चुकी है। अभी आप प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, अगर आपके गैलरी में सॉन्ग पड़े हुए हैं तो उनको भी आप सेलेक्ट करके लगा सकते हो। इस प्रकार अपनी मनपसंद रिंगटोन चेंज कर सकते हो गाइस।